हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ओन अनुज फूड जंक्शन। गर्मियों का मौसम है और इस मौसम में लेसुए या लसोड़े बहुत आते हैं। तो इस सीज़न के लिए मैं आपके लिए लाई हूँ एक अचार की रेसिपी जो लसोड़े और कैरी से बना हुआ है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही तुरंत फुरत जल्दी से बनता है। तो आइए देखते हैं इसको बनाने की विधि और इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता है वो है एक मीडियम साइज की कैरी बारीक बारीक टुकड़ों में कटी हुई, इसे आप चाहें तो लंबा भी काट सकते हैं। एक पाव लेसुए या कुछ हिस्सों में इसे लसोड़े भी कहा जाता है। नमक आपके स्वादानुसार, मिर्च आपके स्वादानुसार, छौंक के लिए थोड़ी सी राई, हींग और जीरा। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। हमने सबसे पहले लेसुओं को उबाल लिया है। इसे मैंने 5 से 7 मिनट उबाला है और फिर इनके बीज निकाल दिए हैं। ठंडा होने पर ये देखिए इस तरीके से इनके बीज निकाल दिए हैं। अब इन्हें छौंकेंगे और अचार बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में लगभग 2 टेबलस्पून तेल लिया है। यह मैं रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। इस अचार को हम फ्रिज में रखेंगे, इसलिए मैंने कम तेल लिया है। अगर आप इसे बाहर रखना चाहें तो यहाँ पर ज़्यादा तेल लेंगे। तेल के गर्म होने पर हम इसमें जीरा, राई और हींग डालेंगे। मसालों के हल्का सा भुनने के बाद हम इसमें उबले हुए और गुठली निकले हुए लेसुए डालेंगे। हल्का सा भुनने के बाद अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे खुला रखकर 5-7 मिनट लगातार चलाते हुए इसे पकाएंगे। ध्यान रखें इसे हम ढकेंगे नहीं, क्योंकि ढकने से इसमें पानी के छींटे आ सकते हैं जिससे कि ये अचार ख़राब हो सकता है। देखिए लगभग 5 से 7 मिनट हो गए हैं और हमारा अचार तैयार है। ये ध्यान दें कि मैंने बहुत कम तेल डाला है इसमें, क्योंकि मैं इस अचार को फ्रिज में रखूँगी। अगर आप इसे बाहर रखें तो आप इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो आइए सर्व करते हैं इसे। तो देखिए तैयार है हमारा टेस्टी और तुरंत फुरत बनने वाला लसोड़े का अचार, जिसे आप पूड़ी पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। और लसोड़े इसी मौसम में आते हैं, तो आप इसे घर पर ज़रूर से बनाएं और सबको खिलाएं और सबकी तारीफ़ पाएं। और साथ ही साथ मेरे वीडियोस पर अपने कमेंट करना, उन्हें लाइक करना और उन्हें शेयर करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे सभी वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। थैंक यू।